अब सब मंदिर खोल दिया गया तो यहाँ आए तो यहाँ पर आके नमन करने आ गए। नमस्कार, मैं रोहित कुमार, आप देख रहे हैं न्यूज फाउंडेशन। इस वक्त बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार दरभंगा और मधुबनी के दौरे पर हैं। वहां के बाढ़ग्रस्त इलाकों का लगातार हवाई सर्वेक्षण के बाद उन्होंने जो एनडीआरएफ एसडीआरएफ की जो नावें हैं उनके सहारे जो है निरीक्षण किया है। इसके साथ ही जल संसाधन मंत्री और दूसरे वरीय अधिकारी मौजूद रहे। बड़ी बात यह कि दरभंगा और पूरे मिथिलांचल के इलाके में एक बड़ा हिस्सा है जो कि बाढ़ से प्रभावित है। इन तमाम चीज़ों के बाद सीएम नीतीश कुमार ने मीडिया से बातचीत के दौरान कहा है कि वो इस इलाके के स्थायी समाधान को लेकर के चिंतित हैं और बहुत जल्द उस पर काम किया जाएगा। इस मौके पर सीएम नीतीश कुमार ने बिहार के मंदिर खोलने के बाद कुशेश्वर स्थान बाबा मंदिर जो है उसमें जाकर के पूजा अर्चना की, दर्शन किए। आपको बता दें कि कुशेश्वर स्थान को मिथिलांचल में देवघर का दर्जा प्राप्त है। वहाँ के स्थानीय लोगों की बड़ी आस्था है। ऐसे में सीएम नीतीश कुमार ने से जब इस सवाल पूछा गया कि आपने पूजा अर्चना की, तो उन्होंने कहा कि अब तो सभी मंदिर खोल दिए गए हैं। ऐसे में वो भी भगवान के दर्शन के लिए पहुंचे। क्या कुछ कह रहे हैं सीएम नीतीश कुमार, पहले ये सुनिए। राहत के लिए क्या किया जा रहा है, एक तो प्रतिदिन इसका आकलन करते हैं और अनेक जगहों पर विभिन्न जिलों में जाकर खुद भी देखते हैं। ये मेरा पहले से ही 2007 से ये काम होता है और उसी सिलसिले में हमको यहाँ आना था। कई बार ऊपर से देख चुके हैं, लेकिन फिर अभी हम लोगों ने पूरे तौर पर देखा कि जरा सा इसको देखते हुए दरभंगा का और मधुबनी का, ये सब को देखते हुए यहाँ आएंगे। और यहाँ के बारे में तो मालूम है ना कि किस तरह से हमेशा हर बार 6 महीना पानी से प्रभावित रहते हैं। तो उसके लिए हम लोगों ने योजना भी बनाई हुई और कहा भी है ताकि जो 3 नदियाँ हैं सबके लिए ऐसा किया जाएगा एम्बैंकमेंट वगैरह करके कि ताकि पानी इस तरह से हमेशा नहीं रहे। इस पर भी काम करने के लिए बात हो रही है, भी करेंगे हम लोग, देखेंगे ताकि लोगों को राहत हो, सुविधा हो। तो ये तो एक अलग किस्म का है पूरे देश में, पूरे बिहार में अपने तो आना ही रहता है, हर बार देखते हैं। और आज भी आए हैं तो यही देख करके कि क्या इन लोगों ने लोगों के लिए किया है, तो सब लोगों ने कहा कि नहीं ठीक से चल रहा है। पूजा की है, कुछ कहेंगे? अरे यहाँ पर आए हैं बहुत दिन पर, अब सब मंदिर खोल दिया गया तो यहाँ आए तो यहाँ पर आके नमन करने आ गए। तो आपको बता दें कि सबसे पहले सीएम नीतीश कुमार ने जो है दरभंगा और जो मधुबनी और जो पूरा मिथिलांचल का इलाका है जहां पर बाढ़ जैसे हालात उत्पन्न है, कई इलाके डूबे हुए हैं, उन इलाकों का हवाई सर्वेक्षण किया। उसके बाद सीएम नीतीश कुमार वहां पर सड़क मार्ग से तमाम जो राहत केंद्र चलाए जा रहे हैं वहां पहुंचे, वहां पे तमाम चीज़ों का निरीक्षण किया। उसके बाद नदी और जो नए इलाके हैं जहाँ पर पानी फैला है उसमें बोट के सहारे जो है सीएम नीतीश कुमार पहुंचे और वहां पर जाकर के उन्होंने तमाम चीज़ों का निरीक्षण किया, अधिकारी को दिशा निर्देश दिए। आपको बता दें कि लगातार बिहार के उन तमाम बाढ़ प्रभावित जिलों में एक के बाद एक सीएम नीतीश कुमार सर्वेक्षण कर रहे हैं। वहां पर जो स्थिति है, जो लोगों को राहत जो उनके लिए चलाया जा रहा है, शिविर चलाए जा रहे हैं, उन तमाम चीज़ों का निरीक्षण कर रहे हैं, चाहे वो खाने पीने की चीज़ें हों या फिर वहाँ पर कोविड प्रोटोकॉल के तहत लोगों को वैक्सीनेशन देना या फिर उनकी टेस्टिंग करने का मामला हो। इन तमाम चीज़ों का खुद निरीक्षण कर रहे हैं। ऐसे में आज सीएम नीतीश कुमार पहुंचे दरभंगा और मधुबनी के इलाके में। दरभंगा के प्रसिद्ध कुशेश्वर स्थान मंदिर के बाहर में सीएम नीतीश कुमार ने ये बातें कही। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।